हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल घरेलू नुस्खे पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको इस वीडियो में खांसी को ठीक करने के घरेलू उपायों के बारे में बताने जा रहा हूं। दोस्तों, खांसी एक सामान्य बीमारी है जो किसी भी मौसम में किसी भी उम्र के व्यक्ति में हो सकती है। ठंडा गर्म पानी पीना, मौसम में बदलाव और फेफड़ों में इन्फेक्शन की वजह से खांसी की प्रॉब्लम होती है। खांसी कोई बड़ी बीमारी नहीं है, लेकिन खांसी होने पर हम आराम से कोई काम नहीं कर सकते। खांसी अगर सूखी है तो तकलीफ अधिक होती है। खांसी ठीक करने के लिए मार्केट में अनेक सिरप मौजूद हैं, लेकिन कभी कभी इन सिरप से भी खांसी ठीक नहीं होती। खांसी को बड़ी बीमारी न मानते हुए लोग इसके इलाज के लिए डॉक्टर के पास जाने से भी बचते हैं। अतः में खांसी का इलाज केवल घरेलू नुस्खों द्वारा किया जा सकता है। ये घरेलू नुस्खे सदियों से हमारे घरों में इस्तेमाल किए जा रहे हैं। खांसी होने के कारण नंबर 1, वायरल इन्फेक्शन होना। नंबर 2, मौसम में परिवर्तन। नंबर 3, गर्म ठंडा एक साथ खाना। नंबर 4, सर्दियों में ठंडी चीज़ें खाना। नंबर 5, एलर्जी होने के कारण। नंबर 6, दमा की बीमारी होना। नंबर 7, फ्लू होने के कारण। तो आइए जान लेते हैं खांसी का घरेलू नुस्खों के बारे में। नंबर 1, दूध। खांसी होने पर रात को सोने से पहले 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच देसी घी मिलाकर पिएं। इससे खांसी में आराम मिलता है। नंबर 2, लौंग। खांसी अधिकतर दिन ढलने के साथ साथ बढ़ जाती है। सोने के समय खांसी अधिक परेशान करती है। सोते समय अगर अधिक खांसी हो तो 1 लौंग मुंह में डालकर चबाने लगें। इससे खांसी धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। नंबर 3, शहद। यह खांसी ठीक करने का बढ़िया घरेलू नुस्खा है। इस घरेलू नुस्खे द्वारा खांसी जल्दी ठीक हो जाती है। शुद्ध शहद में तुलसी के साबुत पत्ते डुबोकर खाने से खांसी में बहुत आराम मिलता है। खांसी जल्दी ठीक करने के लिए इस घरेलू नुस्खे का 1 हफ्ते तक इस्तेमाल करें। नंबर 4, त्रिफला। खांसी सही अनेक रोगों के इलाज के लिए त्रिफला का इस्तेमाल किया जाता है। खांसी ठीक करने के लिए त्रिफला पाउडर में बराबर मात्रा में शहद मिलाकर चाटें। नंबर 5, अदरक। खांसी होने पर अदरक के रस में गुड़ मिलाकर खाएं। इसे खाने से जमी खांसी भी बाहर निकल आती है। नंबर 6, दालचीनी। सूखी खांसी होने पर शुद्ध शहद में दालचीनी पाउडर मिलाकर दिन में 2 बार सुबह शाम चाटने से भी खांसी में बहुत आराम मिलता है। नंबर 7, तुलसी। तुलसी बढ़िया खांसी की दवा है। खांसी ठीक करने के लिए तुलसी के पत्तियों को चाय में डालकर इस्तेमाल कर सकते हैं। तुलसी के पत्तियों का रस निकालकर सुबह शाम 1-1 चम्मच पीने से भी लाभ होता है। नंबर 8, सेंधा नमक। सेंधा नमक के छोटे टुकड़े को आग पर लाल होने तक गर्म करें। अब इस टुकड़े को 1 कप गर्म पानी में डालें और 1 सेकंड में ही इस टुकड़े को निकाल लें। सेंधा नमक के इस पानी को रात को सोने से पहले पिएं। इससे खांसी ठीक हो जाती है। 125 ग्राम पानी में 1 ग्राम नमक मिलाकर तब तक उबालें जब तक पानी आधा ना हो जाए। खांसी में आराम पाने के लिए इस पानी को सुबह शाम पिएं। नंबर 9, काली मिर्च। काली मिर्च की चाय यह कम लोगों ने सुनी होगी, लेकिन खांसी ठीक करने के लिए लोग ये चाय खुद पीते हैं। चाय में चुटकी भर काली मिर्च डालकर उबालें और फिर पिएं। इससे खांसी ठीक हो जाएगी। नंबर 10, सौंठ। दूध में सौंठ डालकर उबालें। अब इस दूध को रात को सोने से पहले पिएं। ये दूध कुछ दिन तक पीने से खांसी ठीक हो जाती है। नंबर 11, मुनक्का। शुद्ध शहद में मुनक्का और किशमिश मिलाकर खाने से भी खांसी में बहुत आराम मिलता है। नंबर 12, नींबू का रस। नींबू के रस में हींग, मुलेठी, त्रिफला, मिश्री और हींग मिलाकर चाटने से खांसी में काफ़ी हद तक आराम होता है। तो दोस्तों, यह था आज का हमारा वीडियो। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।